जय श्री राम। हेलो दोस्तों, आजकल ठंड का मौसम, सर्दी का मौसम है, तो आज उसी पर बात करेंगे। आजकल ठंड की वजह से सर्दी जुकाम और हमारी थोड़ी सी भी लापरवाही की वजह से हमें खांसी जुकाम हो जाता है, नज़ला हो जाता है। तो अपना सेहत का ध्यान रखना है। दूसरी बात, अगर आप डेली नहाते हैं और किसी दिन मौसम ख़राब है, ठंड की वजह से बहुत ज़्यादा ठंड है और आपका मन नहीं कर रहा है कि भाई नहाना, सोच में आदमी पड़ जाता है कि क्या करूं, नहाना है नहीं नहाना है, तो अवॉइड कर सकते हैं। उससे अच्छा है कि हमारी सेहत सही रहे। ज़रूरी नहीं है कि हम नहा के बीमार पड़े। एक और बात कि सर्दियों में हमारे बॉडी में खुश्की भी हो जाती है। हम ज़्यादातर गर्म चीज़ों का परहेज़ नहीं करते, गर्म चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। चाय में भी गर्म चीज़ें डालते हैं और खाने में भी हम गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं और चाय भी बार बार पीते हैं। चाय में जो है हम अदरक डाल सकते हैं, छोटी इलायची और काली मिर्च का इस्तेमाल भी हमारी सेहत के लिए सही रह सकता है। खांसी और ज़ुकाम या गला ख़राब हो तो भी काली मिर्च की चाय, उसमें थोड़ी काली मिर्च थोड़ी ज़्यादा भी होगी तो उससे हमारी खांसी को राहत मिलेगी और ठीक रहेगा। किसी भी ठंडी चीज़ के खाने से नज़ला, खांसी या छाती में जकड़न हो रही है तो उसके लिए हम नमक के पानी की गरारे कर सकते हैं। तेज़ पानी गर्म लेके इतना जितना हम सहन कर सकते हैं, अगर हम उसका इस्तेमाल करेंगे, गरारे करेंगे, तो उससे हमारे छाती में बलगम जो है निकल जाएगा। वो एक बार मुँह में पानी लिया, उसके गरारे किए, दोबारा फिर उसी पानी को लेके हम दोबारा कर सकते हैं और पानी थोड़ा गर्म होना ज़रूरी है। उससे एकदम सारा कफ और जो छाती में जमा हुआ है वो सब निकल जाता है। खांसी के लिए आपको अदरक का रस निकालकर उसमें शहद में 2 चम्मच शहद के साथ अदरक का रस मिलाकर उसमें काली मिर्च डालकर उसको उंगली से या चम्मच से उसको सिर्फ टच करना है। उसमें टच कर करके और उसको चाटते रहें, या तो उंगली से चाटें, थोड़ा थोड़ा एक एक बार करके उसको उंगली को चाटते रहेंगे तो आपकी खांसी में बहुत राहत मिलेगी और गला भी ठीक हो जाएगा।